Hello, students. Good morning. How are you all? So my today's lecture will be on acid rains again, and that this is the second part of my lecture. And in this part, I would like to tell you about effects of acid rains. What are the effects of acid rains? And in my last lecture, I told you about acid rains in general. So, first of all, I would like to introduce myself to you all. My name is Dr. Preeti Mathur, Associate Professor, Department of Zoology, SPC, Government College, Ajmer. तो स्टूडेंट्स, अपने प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि एसिड रेन्स क्या होती हैं, कैसे इनकी फॉर्मेशन होती हैं. जैसा कि नाम ही इंडिकेट कर रहा है, एसिड मीन्स अम्लीय और वर्षा, रेन मीन्स वर्षा. तो ये अम्लीय वर्षा कैसे हो जाती है, किस तरह से इसका फॉर्मेशन होता है और किस तरह के पार्टिकल्स अर्थ के ऊपर इसके द्वारा नीचे प्रेसिपिटेट होके रेन के द्वारा, वर्षा के द्वारा वेट और ड्राई पार्टिकल्स जो हैं वो ग्राउंड पे आ जाते हैं. और ग्राउंड पे क्या होता है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं, जैसे कि पेड़ पौधे, जीव जंतु. तो जब ये पार्टिकल्स, हार्मफुल पार्टिकल्स, बहुत नुकसानदायक पार्टिकल्स जब अर्थ के ऊपर आकर गिरते हैं तो ये अफेक्ट करते हैं प्लांट वेजिटेशन को, प्लांट स्पीसीज़ को और एनिमल स्पीसीज़ को, और ह्यूमंस पे भी इफ़ेक्ट होता है. इसका एडवर्स इफ़ेक्ट होता है, अच्छा नहीं होता. क्योंकि अगर एसिडिक ज़्यादा है रेन तो क्या होगा, पीएच जो है वो परिवर्तित हो जाती है, चेंज हो जाती है वाटर की, रेन्स की. और जब पीएच 4.5 या 4.6, 7, 8 और 5 तक जब पीएच होती है तो पानी के अंदर सारी फिशेस जो हैं वो उनकी डेथ हो जाती है. तो इट इज़ वेरी हार्मफुल फॉर द लिविंग ऑर्गेनिजम्स which are present in the water. Now students, in this slide it is written causes of acid rains. You can see both the pictures which is given in this slide of mine. एक पिक्चर में आप देख रहे हैं कि चिमनी से क्या निकल रहा है, धुआं, स्मोक. इट इज़ being released. And in the second picture you can see so many cars, buses and scooters and all, they are moving on the road. तो ये दो पिक्चर्स में आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि जो फर्स्ट पिक्चर है इसमें जो स्मोक है वो कैसे निकल रहा है. ये स्मोक जो है किसी न किसी फैक्ट्री का है. और जनरली ये जो कोल, बर्निंग कोल, ऑयल एंड नेचुरल गैस इन पावर स्टेशंस मेक्स इलेक्ट्रिसिटी गिविंग ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड गैस. तो ये जब इलेक्ट्रिसिटी का जब निर्माण, जो कि हमारे दैनिक जीवन के लिए बहुत आवश्यक है, तो इसका जब हम निर्माण करते हैं तो इससे क्या होता है कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस जो है वो एटमॉस्फेयर में रिलीज़ हो जाती है. और ये गैस जो है बहुत हार्मफुल होती है, हानिकारक होती है. और इससे जो है जब ये मिक्स हो जाती है एटमॉस्फेयर से तो स्मोक की फॉर्मेशन होती है, वो और भी नुकसानदायक होता है. और इसमें ह्यूमन बींग्स अगर इसको इनहेल कर लेते हैं, सूंघ लेते हैं, तो उनके लंग्स जो हैं वो बहुत उन पर इफ़ेक्ट पड़ता है. सेकेंडली, आप देख रहे हैं कि बर्निंग पेट्रोल एंड ऑयल इन व्हीकल्स, जो हम स्कूटर्स, कार्स, बसेस जो चल रही हैं, इनमें क्या होता है, ये पेट्रोल के द्वारा चलते हैं. और जब इन व्हीकल्स को, जब ये रोड पे चलते हैं तो क्या होता है कि नाइट्रोजन ऑक्साइड्स जो हैं वो निकलते हैं. नाइट्रोजनस ऑक्साइड्स जो हैं वो एटमॉस्फेयर में, ये वाली गैसेस जो हैं, हार्मफुल गैसेस, नाइट्रोजनस गैसेस जो हैं वो एनवायरनमेंट में आ जाती हैं, जिससे कि एनवायरनमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड हो जाता है. और कभी कभी इतना ज़्यादा पोल्यूशन होता है कि लंग्स जो हैं ह्यूमंस के, एनिमल्स के और लिविंग वेजिटेशंस लाइक प्लांट्स एंड ऑल, इनके ऊपर भी डिपोजिशन हो जाता है. और जो कि आगे जाके बहुत हार्मफुल डिजीज़ को जन्म देता है.
तीसरा पॉइंट मेरा जो है इस स्लाइड में वो है दीज गैसेस मिक्स विथ वाटर वेपर। अब एटमॉस्फेयर में क्या होता है, वाटर वेपर पाए जाते हैं, और ये जो गैसेस जो रिलीज होती हैं जैसे सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, तो ये क्या बनाती हैं, सल्फर से बनता है सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फर डाइऑक्साइड जब वाटर से रिएक्ट करती है तो क्या बनता है, सल्फ्यूरिक एसिड। और नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है ये वाटर वेपर से जब मिक्स होते हैं तो क्या बनाते हैं, नाइट्रिक एसिड्स। तो इस तरह से एसिड की फॉर्मेशन हो जाती है। और व्हेन दिस गैसेस मिक्स विथ वाटर वेपर एंड रेन वाटर इन द एटमॉस्फेयर दे प्रोड्यूस वीक सॉल्यूशंस ऑफ sulfuric and nitric acids, and these they fall on the ground as acid rains. तो इस स्लाइड से आपको बिल्कुल अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा कि what are acid rains. Now students, how acid rain is formed? आप देख रहे हैं कि in the ground I have shown industries there, ट्रांसपोर्ट में व्हीकल है, डोमेस्टिक हाउस बिल्डिंग बनी हुई है, और इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन जो है क्या हो रहा है इससे, इनसे जो है नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फ्यूरिक गैसेस जो हैं, सल्फ्यूरिक और नाइट्रस ऑक्साइड ये गैसेस का एमिशन हो रहा है, हाइड्रोकार्बन्स बन रहे हैं इसके, और ये क्या कहाँ एमिट हो रही है, एटमॉस्फेयर में आके एकत्रित हो जाती हैं ये। एंड देन नेक्स्ट व्हाट हैपन्स, एसिडिक पॉल्यूटेंट्स जो एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर्स होते हैं, दूसरे पॉल्यूटेंट्स होते हैं, उनके साथ ये मिक्स हो जाती हैं। कभी कभी केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है इनका, तो नाइट्रस ऑक्साइड जो है वो नाइट्रिक एसिड में बदल जाती है, और जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो सल्फ्यूरिक एसिड का निर्माण करती हैं, और फिर ये ड्राई डिपोजिशन के रूप में कभी कभी गैसेस जो हैं वो पार्टिकल से मिलके ये ग्राउंड में डिपॉजिट हो जाती हैं ड्राई डिपोजिशन की तरह, और वेट डिपोजिशन थ्रू रेन्स, वो रेन्स जो हैं वो एसिडिक हो जाती हैं एंड स्नोई हो जाती हैं, एंड in the form of sulfuric acid and nitric acid, these precipitations they are fallen on the ground पे आके ज़मीन पे, और फिर ये इफ़ेक्ट करती हैं एनिमल्स और प्लांट्स को. Now from this slide I have shown effects of acid rains. तो acid rain 3 चीज़ों पे इफ़ेक्ट करती है मेनली. First one is non-living or non-living, second is on living, and third is on soil. So in this slide we will see the effect on non-living. You can see 2 pictures over here. One is of Taj Mahal. The Taj Mahal in Agra, it is present in Agra, and then it is suffering from sulfur dioxide. आपने पढ़ा होगा अखबारों में भी. तो ये जो ताज महल है ये सल्फर डाइऑक्साइड या सल्फ्यूरिक एसिडिक गैसेस इससे टच होती हैं, या इन द फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेशन या रेन के रूप में जब इसके ऊपर वर्षा एसिडिक रेन गिरती हैं, एंड अदर फ्यूम्स एंड पॉल्यूटेंट्स दे आर रिलीज फ्रॉम द फैक्ट्रीज, जैसे फ्रॉम मथुरा रिफाइनरी एंड ऑल, तो दे अफेक्ट द ताज महल. नाउ in the second picture you can see the acid rain, they cause extensive damage to buildings, statues, bridges and structural materials of marble, limestone etc. तो जो हम जो स्कल्पचर्स और ये सब बनाते हैं इन पे भी जो भी हैं तो ये इफ़ेक्ट करती हैं एसिड रेन्स, और इससे बहुत अधिक डैमेज हो जाता है, और ये बिल्डिंग्स जो हैं वो टूटने लगती हैं, गिरने लग जाती हैं, और जो है जो लाइम जो मार्बल जो है उसका कलर भी चेंज होने लग जाता है. नाउ सेकेंड पॉइंट इज़ इफ़ेक्ट्स ऑन लिविंग ऑर्गेनिजम्स. तो लिविंग ऑर्गेनिज्म से सबसे मेन इम्पॉर्टेंट जो ह्यूमन हेल्थ है उस पर बहुत बड़ा इफ़ेक्ट पड़ता है इसका. ये जो सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड गैस ये गैसेस होती हैं, दे कॉजेज रेस्पिरेटरी डिजीज़, लाइक इनसे रेस्पिरेटरी बहुत घातक बीमारियाँ जो हैं होती हैं, जैसे अस्थमा, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस आदि. और ये छोटे टाइनी पार्टिकल्स हैं, जैसे आप इसमें देख रहे हैं फ़ोटोज़ में जो मैंने शो करी हैं, नॉर्मल और ब्रोंकाइटिस. तो नॉर्मल जब होता है तो इस तरह से होता है, खूब अच्छा बीच में स्पेस होती है, और ब्रोंकाइटिस जब किसी ह्यूमन बीइंग को होता है तो क्या होता है कि जो बीच का जो है ये पोर्शन जो है वो
मेम्ब्रेन जो है स्वॉलन हो जाती है, उसमें डिपोजिशन हो जाता है इन अस्थमा में, और इन गैसेस का, नाइट्रोजनस प्रोडक्ट्स का, और इसका जो होल है वो छोटा हो जाता है। तो ये है इफ़ेक्ट इसका। और नाउ टाइनी पार्टिकल्स जो होते हैं दे कॉज डिफ़िकल्टी इन, इससे क्या होता है कि आदमी को सांस लेने में बहुत दिक्कत आती है। दे डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग for humans and animals, and also this lead to permanent lung damage. Sometimes इतना ज़्यादा डैमेज हो जाता है कि even it can cause death of the human being. So this is the effect. आपको क्लियरली इसमें लंग्स दिखाई दे रहे हैं, राइट लंग, लेफ्ट लंग, किस तरह से इसमें एल्वियोलीज और ब्रोंकास दिखाई दे रही हैं। तो इन सब में डिपोजिशन हो जाता है नाइट्रस और सल्फ्यूरिक गैसेस का। Now in this slide you the effect on water animals. पानी के जो जीव जंतु हैं उनमें the acid rain increases the acidity of lakes and rivers, and which is directly it affects the aquatic ecosystem. Aquatic ecosystem से मतलब है जो aquatic animals जैसे fishes हैं, lobsters हैं, prawns हैं, and other different types of tadpoles, larvas. So they all are affected by the acid rains. You can see the fishes dying in these two pictures. In this slide you can see the effect on trees and soil. Acid rain dissolves all the nutrients and the useful minerals for the tree to grow, weakens the process of photosynthesis. According to modern researchers, acid rain leaches potassium, calcium, magnesium, etc., essential elements from the top of soil, and when soil is contaminated, cereal, arable production crops. And acid rains, they activate aluminium from the soil, which leaches into the water, and the fish, they die. Drinking water is, so the drinking water is contaminated. Now students, you can see the solutions of acid rains. क्या solutions है इसके? पहला है fit scrubbers into factories, chimneys which are of chemical filters that remove impurities such as sulfur from smoke. So scrubbers should be there. Secondly, cars can be fitted with special converters which remove dangerous chemicals. Thirdly, governments need to spend more money on pollution control, and governments need to invest in researching different ways to produce energy. Now, lastly, I would like to conclude by telling you that acid rain is slowly destroying our planet. It is our responsibility to make sure that we protect the earth for future generations to enjoy. Secondly, we should stop polluting. For example, riding your car just to go to your neighbors 5 houses away from yours or factories. Now, lastly, I would like to conclude by telling you that acid rain is slowly destroying our planet. It is our responsibility to make sure that we protect the earth for future generations to enjoy. Secondly, we should stop polluting. For example, riding your car just to go to your neighbors 5 houses away from yours or factories. Now students, I end here and I stop here. I have told maximum about acid rains in this second part of my lecture, and I thank you very much for patiently hearing me. And so students, you can see my email number which is also given in my slide under my name. So be tuned. My name is Dr. Preeti Mathur, Associate Professor, Department of Zoology, SPC, Government College, Ajmer. Thank you students. Now students, I end here and I stop here. I have told maximum about acid rains in this second part of my lecture, and I thank you very much for patiently hearing me. And so students, you can see my email number which is also given in my slide under my name. So be tuned. My name is Dr. Preeti Mathur, Associate Professor, Department of Zoology, SPC, Government College, Ajmer. Thank you students.